हेलो दोस्तों, आज हम देखेंगे Vivo V20 मोबाइल में किस तरीके से रिंगटोन सेटिंग किया जाता है दोस्तों। तो ये मेरा Vivo V20 मोबाइल है और हम सिम 1 सिम 2 के लिए अलग अलग रिंगटोन सेटिंग करेंगे दोस्तों। तो चलिए, उसके लिए आपको सेटिंग में जाना पड़ेगा। सेटिंग में हम चलते हैं। सेटिंग में आने के बाद में आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिखेगा, नीचे आने के बाद में साउंड्स। तो आपको साउंड्स में जाना है। साउंड्स में जाने के बाद में आपको नीचे आना है। सिम यहाँ पे आपको दिखेगा सिम 1 फोन रिंगटोन, सिम 2 फोन रिंगटोन, उसके बाद में सिम 1 मैसेज टोन, सिम 2 मैसेज टोन। तो आपके हिसाब से जो ऊपर है यहाँ पे मीडिया वॉल्यूम, रिंगटोन एंड रिंगटोन वॉल्यूम, अलार्म वॉल्यूम, तो आप अपने हिसाब से इसको सेट कर सकते हैं दोस्तों। ठीक है, तो इसको तो आज हम नहीं देखेंगे, तो आज हम देखेंगे रिंगटोन सेटिंग दोस्तों। तो चलिए, हम सिम 1 को क्लिक करते हैं और उसकी रिंगटोन हम चेंज करते हैं। अब ये जो भी लाइफस्टाइल है, तो अभी हम क्या करते हैं, जैसे अभी हम इसको रखते हैं, तो जैसे आप इसको रखते हैं तो ये नीचे में अगर आप बैक आते हैं तो आप देख सकते हैं सिम 1 फोन रिंगटोन चेंज हो चुके हैं और सनराइज वीक रिलैक्स का जो रिंगटोन है वो सेट हो चुका है। अगर आपको ये भी नहीं चाहिए दोस्तों, तो आपको अगर लगता है कि मुझे कस्टम वाला चाहिए, मेरे हिसाब से चाहिए, तो आपको क्या करना है, वो सिम 1 फोन रिंगटोन में जाना है। जाने के बाद में ऊपर आपको कस्टम रिंगटोन दिखेगा, इसमें से किसी को भी आप अगर सिलेक्ट करते हैं तो आपके मोबाइल में जितने भी रिंगटोन है, सॉन्ग्स है, तो आपको यहाँ पे दिखाई देंगे। इस पे आपको सादा सिंपल सा क्लिक करना है और वो क्लिक हो जाएगा और सेट हो जाएगा। जैसे कि अभी मैं अभी ये दिस साइड ऑफ व्यू पे करता हूँ और बैक आता हूँ, तो आप देखते हैं कि वो अभी सिलेक्ट हो गया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं सिम 1 फोन रिंगटोन पे दिस साइड ऑफ व्यू और सिम 2 पे भी वही। तो आपके हिसाब से आप इस पे रिंगटोन सेटिंग कर सकते हैं दोस्तों। उसी तरीके से आप सिम 1 मैसेज टोन, सिम 2 मैसेज टोन के लिए भी कर सकते हैं दोस्तों। तो बस दोस्तों इतना ही है रिंगटोन सेटिंग। अगर बाद में अगर आप नीचे आते हैं, नीचे में आपको देखने को मिलेगा कि डायल पैड टोन्स अलग अलग यहाँ पे सेटिंग दी गई है। आपके हिसाब से आप इसको सेटिंग कर सकते हैं दोस्तों। तो यही है दोस्तों। और नीचे अगर आप देखेंगे तो अलार्म रिंगटोन भी यहाँ पे आप अलग रख सकते हैं, अपने हिसाब से कस्टम भी रख सकते हैं। जो मोबाइल में अवेलेबल है उसको भी आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं दोस्तों। तो आई होप दोस्तों आज का वीडियो आपको समझ में आ गया होगा। सेटिंग में आ जाना है, उसके बाद में साउंड्स में आपको आ जाना है। साउंड्स में आने के बाद में आपको सिम 1 फोन रिंगटोन, सिम 2 फोन रिंगटोन मिल जाएगा। उस पर क्लिक करके आप अपने हिसाब से रिंगटोन सेट कर सकते हैं दोस्तों। तो आई होप दोस्तों आपको समझ में आया होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो अगर आपके पास कुछ कमेंट है, कुछ डाउट है, तो आप अपने कमेंट बॉक्स में डाल दीजिएगा, उसका जवाब मैं आपको बिल्कुल दूंगा दोस्तों। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बाय बाय।